तो हे गाइस, आज मैं अल्फ़ा आया था और मुझे एक बाबा मिले हैं और वो मुझे बताएंगे कि आगे का कैसा रहेगा। और आप सुन लीजिए उन्हीं से। बाबा बताओ। देखो, यहाँ पे अगर हाथ पे ऐसे हो जाए तो सोचो कि 20 दिन में आपकी शादी होने वाली है। अच्छा बाबा, और अगर आपके हाथ पे ऐसे हो जाए तो आपकी सोचो कि 20 दिन में आपके बच्चे होने वाले हैं दो। ओके जी, और बताओ बाबा। अगर ऐसे हो जाए आपके तो सोचो कि आपको 20-40 दिन में बहुत सारा पैसा मिलने वाला है। ओके बाबा। बाबा मेरे हाथ में देखना, मेरे बच्चे कितने होंगे? बच्चे दो होंगे। अच्छा, और मेरी शादी कब होगी देखना बाबा। 40 दिन के बाद। देख तो लो बाबा जी, ऐसे मत करो।